नमस्कार, मैं हूं विशाल और आप देख रहे हैं नेशन भारत। खबर गोपालगंज जिले से है, जहां हथुआ स्टेशन पर एफसीआई के गेहूं का रैक आया था। आपको बताते चले कि ट्रक ड्राइवर गेहूं के मापतौल व काटा करने के लिए ट्रक को मीरगंज लेकर जा रहा था। उसी बीच मीरगंज के नरैनिया ढल्ला के समीप ट्रक अनियंत्रित होकर पानी भरे गड्ढे में जा गिरा। आपको बताते चले कि कई क्विंटल गेहूं पानी में गिरने के कारण खराब हो गए। वहीं ट्रक ड्राइवर ने इसकी सूचना एफसीआई अधिकारियों को फोन करके दिया। एफसीआई अधिकारी और मीरगंज पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की जांच में जुट गई। ट्रक ड्राइवर ने बताया कि ट्रक पर ओवरलोड होने के कारण ट्रक ने अपना कंप्रेसर छोड़ दिया, जिसके कारण ट्रक गड्ढे में जा पलटी। ट्रक पे अत्यधिक गेहूं जब लोड हो रहा था, उसी समय ड्राइवर ने अधिकारियों को मना किया था ओवरलोडिंग के लिए, लेकिन गेहूं लोड करते समय वर्करों की बात को नजरअंदाज करते हुए उन्होंने अपनी मनमानी तरीके से गेहूं की लोडिंग करवाई। बाद में ओवरलोडेड ट्रक गड्ढे में जा पलटी। क्या नाम है आपका? अभिषेक कुमार। ये जो मास्टर रोल पर दस्तखत नहीं कराया जाता है, सादे कागज पर दस्तखत कराया जाता है, कभी इसका विरोध करते हैं आप लोग? इससे क्या नुकसान आप लोगों को होता है? मास्टर रूल पर साइन नहीं कराते हैं तो क्वार्टरशिप पर साइन कराते हैं और दौलत चार आदमी पर भेज देते हैं। कभी कभी 70,000 रुपया 80,000 रुपये ऐसे करके भेजते हैं, वही निकाल कर सबको पेमेंट किया जाता है। लेकिन भाउचर नहीं बनाते, वो सादा क्वार्टरशिप पर साइन करते हैं, उसमें कुछ लिखा नहीं रहता है। राधे श्याम माझी। क्या समस्या है? समस्या है कि हम 1990 से 1990 से कार्यरत हैं। अभी तक ले हम लोग का जो सरकार द्वारा चिट्ठी आया फिक्सेशन करने के लिए, वो नहीं हुआ। दूसरा कि 2-4 आदमी को खाते पर पैसा आता है और उतार कर सभी को मजदूरी दिया जाता है। सबके खाते पर नहीं आता? सबके खाते पर नहीं आते हैं। कुछ आप लोग डीएफओ से बात किए थे? डीएफओ से बात नहीं किए थे हम लोग। रेंजर साहब से? रेंजर साहब से कहे थे कि हम लोग के खाते पर पैसा मन भेजिए, सभी लोग के खाते पर पैसा भेजिए, तो नहीं ध्यान दिए। हाजिरी किस तरह बनाते हैं? हाजिरी हमको क्वार्टरशिप पर साइन कराते हैं अप्रैल से, सादा क्वार्टरशिप पर। नेशन भारत पे खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। नेशन भारत के वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार। लेटेस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नेशन भारत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।